ये गाइस सुबह सुबह का टाइम है और मोर भी चिल्ला रहे हैं। तो आप लोग सोच सकते हैं कि मोर की आवाज़ आपको कैसी लग रही है, कमेंट से बता देना। और कौवा काँव काँव कर रहे हैं और चिड़ियाँ भी चिल्ला रही हैं। तो दोस्तों इस समय हमारे यहाँ थोड़ी थोड़ी ठंड हो रही है, क्योंकि दोस्तों बीच कुछ में मैं बता भी देता हूँ कि आपको क्या करना चाहिए क्या नहीं, और क्या हमारे यहाँ हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। तो दोस्तों मॉर्निंग में आप लोग खेत पर आइए और अपने दिमाग को सही से शांत वातावरण में रखिए, ताकि आपका दिमाग अच्छी तरह से काम करे और हमेशा सही चले और सही दिशा में आपका दिमाग चले। दोस्तों ये सच है कि आपका दिमाग सही नहीं चलेगा तब तक आप लोग अपनी वीडियो को वायरल नहीं कर पाएंगे और कोई भी अच्छे काम को पूरा नहीं कर पाएंगे, यानी कि अच्छे से काम नहीं कर पाएंगे और ना ही कुछ कर पाएंगे। तो आपको अच्छा दिमाग को बनाने के लिए शांत वातावरण में आ जाना है, जैसे कि मैं आ जाता हूँ और अपने दिमाग को सही कर लेता हूँ। अगर आपका दिमाग ख़राब हो तब आप चले आना खेत पर। एक खेत पर हवाएं चलती ही रहेंगी और आपका दिमाग ठीक करते ही रहेंगे। बाबा दोस्तों अपना ख्याल रखने। देखिए गाइस, तो अपना दोस्तों हमेशा के लिए ख्याल रखना, ताकि हम आपसे फिर मिल सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना बाय बाय दोस्तों।